नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू चाइल्ड केयर विद आयुर्वेद। दोस्तों, क्या रात को सोते समय आपके बच्चे की नाक बंद हो रही है? क्या उसको रात को सोते समय खांसी आती है? तो आज मैं आपको इसका एक सटीक उपचार बताऊंगा। इस आसान से उपाय को करने से बच्चे की बंद नाक भी खुल जाएगी और उसको सोते समय खांसी की प्रॉब्लम नहीं आएगी, और बच्चे को जो ब्रीद लेने में, सांस लेने में जो प्रॉब्लम हो रही है बंद नाक के कारण, वो भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आपको करना क्या है? बिल्कुल सिंपल सा उपाय है। आपको सिंपल एक सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल में आप थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा हींग, अजवाइन और सेंधा नमक, ये चारों चीजें आपको डालकर उस सरसों के तेल को अच्छे से पका लेना है और उसको पका के अपने पास रख लेना है। फिर रात को सोते समय आपको यह सरसों का तेल गर्म करके बच्चे की छाती पर और उसके पीठ पर, दोनों तरफ, आगे और पीछे दोनों तरफ, उसको अच्छे से मालिश करना है, मलना है, और बच्चे को कपड़े पहना के बच्चे को आपको लेटा देना है। इससे क्या होता है दोस्तों, इससे बच्चे का जो कफ जमा हुआ है छाती में, वो पिघल जाता है, जिससे कि बच्चे की बंद नाक भी खुल जाती है और कफ पिघलने के कारण बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं आती और बच्चे को नींद भी अच्छे से आ जाती है। इसके साथ साथ यदि आप बच्चे की सिकाई भी कर देते हैं, यदि आपके पास में हॉट वाटर बैग है तो आप उसको थोड़ा सा गर्म करके और बच्चे की छाती पे सिकाई कर दीजिए, तो और अच्छा इम्प्रूवमेंट होता है। क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार ये जो कफ होता है, इस कफ की चिकित्सा है, इसका ट्रीटमेंट ही होता है कि इसको पिघलाना है, तो स्वेदन क्रिया के द्वारा इसको पिघलाया जाता है, इसको गर्म करके इसको पिघला दिया जाता है, ताकि वो जमे हुए कफ से जो बच्चे को दिक्कत आ रही है वो खत्म हो जाती है। तो ये एक आसान सा उपाय है जिससे कि आप बच्चे की इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। लेकिन कुछ पेरेंट्स हैं, ये मान लीजिए आपके पास टाइम नहीं है, आप सोच रहे हैं कि नहीं, हम ये सब नहीं कर पाएंगे, तो एक और सिंपल सा उपाय आपको बताता हूँ। सिंपल सा, आप बेबी विक्स लीजिए और उसको भी आप बच्चे के गले में और छाती में लगा सकते हैं, लेकिन बेस्ट तरीका जो रहेगा वो वही होगा, आप बेबी विक्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये लगाने के बाद में आप सिकाई ऊपर से करिए, इससे बच्चे की छाती का जो कफ होता है वो पिघल जाता है। जय हिंद।